कुत्ते की वफादारी। रवि एक छोटे गांव में रहता था। उसका एक पालतू कुत्ता शेरू उसकी जान था। शेरू हमेशा रवि के साथ रहता, चाहे खेतों में काम हो या बाजार जाना। एक दिन गांव में डाकुओं का हमला हुआ। रवि और उसके परिवार पर संकट आ गया। डाकुओं ने रवि पर हमला किया। तभी शेरू ने बिना सोचे समझे उन पर झपट्टा मारा। शेरू ने साहसपूर्वक लड़ाई की, लेकिन गंभीर रूप से घायल हो गया। रवि ने उसे तुरंत वैद्य के पास ले जाने की कोशिश की, परंतु शेरू की चोटें गहरी थीं। शेरू ने रवि की गोद में अपना अंतिम सांस लिया। रवि की आंखों में आंसू थे, लेकिन दिल में गर्व था कि उसका शेरू वफादारी की मिसाल बन गया। गांव वालों ने शेरू की बहादुरी की कहानी सुनाई। शेरू की वफादारी ने साबित कर दिया कि जानवर भी प्रेम और निष्ठा के सच्चे साथी होते हैं। इस प्यारे से शेरू के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता।